हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का टेक्निकल हिंदी विद आशीष में। आज की इस वीडियो में आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं सेल्फी स्टिक का, जो कि मैंने पेटीएम मॉल से ऑर्डर करके मंगाया, जो कि सिर्फ और सिर्फ मुझे 134 में मिला, 134 रुपये में मुझे ये मिला। तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए इसे फटाफट अनबॉक्सिंग कर लेते हैं इसका। देखते हैं कि इसके अंदर हमें कैसा सेल्फी स्टिक देखने को मिलता है। ये देखिए दोस्तों, ये रहा मेरा सेल्फी स्टिक, जो कि 134 का है। मैंने पेटीएम मॉल से ऑर्डर करके मंगाया है। ये आप देख पा रहे हैं कि ये मेरा ब्लैक वेरिएंट है। इस तरह से आप इसको बड़ा कर लेंगे। आई थिंक मेरे ख्याल से ये आधा मीटर का होगा। आपको दिखा देते हैं। देखिए, यहाँ से आप क्लिक कर सकते हैं फोटो। यहाँ पे आप जहाँ पे ईयरफोन लगता है वहाँ पे आप लगाएंगे इसको, मोबाइल को इसमें इसमें अटैच करेंगे। उसके बाद आप सेल्फी लेने के लिए तैयार हैं। इस तरह से करके आप मतलब इसको मंगाना चाहते हैं तो आप पेटीएम मॉल से ऑर्डर करके आप भी मंगा सकते हैं इसको। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है दोस्तों, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। बाय बाय।